अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपसे विंटर स्पेशल बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार सी खशखाश की चाय की रेसिपी शेयर करूंगी। ये चाय बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आपने इस चाय का एक कप पी लिया तो आपके पूरे दिन की थकावट ख़त्म हो जाएगी। ये चाय नींद के लिए, जोड़ों के दर्द के लिए, सर के दर्द के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। बस आपने वीडियो को स्किप किए बगैर देखना है। चले बगैर टाइम वेस्ट किए रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने ली है 1 चम्मच खशखाश। खशखाश को मैंने 1 से 2 घंटे के लिए भिगो दिया था। अब इसे हम हवान दस्ते में ऐड कर देंगे। जो कटोरी है इसे हम अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे, ठीक है। अब खशखाश को हम पीस लेंगे। आपने इस चाय को विंटर्स में लाजमी बनाना है। इंशाल्लाह ये चाय आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने खशखाश को अच्छी तरह से पीस लिया है। अब हम चाय बनाना स्टार्ट करते हैं। एक बर्तन में ऐड कर देंगे 2 कप पानी। इसमें हम ये पिसी हुई खशखाश ऐड कर देंगे। अब इसे हम अच्छी तरह से बॉईल करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और एनबी कुकिंग को सब्सक्राइब भी। मैं डेली बेसिस पे आपके लिए मज़ेदार सी रेसिपीज़ लेके आती हूँ। अब इसमें हम ऐड कर देंगे 1 चम्मच चाय की पत्ती और 1 अदरक ऐड कर देंगे इसमें दालचीनी का टुकड़ा। और मैंने 1 इंच अदरक ली थी, इसे मैंने बारीक बारीक कट कर लिया, वो ऐड कर देंगे। 2 चम्मच इसमें मैं चीनी ऐड कर दूँगी। चीनी आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसे हम अच्छी तरह से कुक करेंगे। ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनती है। 1 कप चाय के लिए आधा चम्मच खशखाश जाएगी और 2 कप चाय के लिए 1 चम्मच खशखाश। अब इसमें हम ऐड कर देंगे 2 कप दूध। दूध जो मैंने लिया है ये मैंने फ्रिज का रखा हुआ लिया था, इसलिए ये थोड़ा सा जमा हुआ है। अब इसे हम अच्छी तरह से कुक करेंगे, चाय को बॉईल आने देंगे। अभी रिसेंटली मैंने आपसे बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार सी विंटर स्पेशल रेसिपीज़ शेयर की हैं। अगर आपने वो रेसिपीज़ नहीं देखी तो आप मेरे चैनल पर विज़िट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं चाय कितनी मज़ेदार बन रही है। ये चाय आपने बना ली तो आपकी पूरी थकावट ख़त्म हो जाएगी। ये चाय नज़ला, ज़ुकाम, खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। आपने इस चाय को सर्दियों में लाजमी बनाना है और मुझे अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। यहाँ पर हमारी मज़ेदार सी खशखाश की चाय बनकर रेडी हो चुकी है। अब इसे हम सर्व करते हैं। अब इसे हम छान लेंगे। आप देख सकते हैं चाय कितनी मज़ेदार बनी है। माशाअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी मज़ेदार सी विंटर स्पेशल खशखाश की चाय बनकर रेडी हो चुकी है। आई होप कि आपको आज की रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। आप सब अपना ढेर सारा ध्यान रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।